मैं हूँ अपराजिता। मेरे नीले फूल सिर्फ सुंदर ही नहीं, बहुत काम के भी हैं। मेरे फूलों से बनती है हेल्दी ब्लू टी, जो दिमाग को शांत करती है और सेहत के लिए फायदेमंद है। मुझे घर में लगाओ, मैं सुंदरता भी बढ़ाऊंगी और सेहत भी। छोटा सा पौधा, लेकिन फायदे बड़े। अपराजिता सिर्फ गार्डन की शोभा नहीं बढ़ाती,